सुना होगा आपने, हिक्की तो बड़ी तकलीफ देती है ना, लेकिन सोचो 21 साल तक लगातार हिक्की आए। मिलिए चार्ल्स ऑसबोर्न से, हिक्की के चैंपियन। 1922 में चार्ल्स बिल्कुल हमारी तरह एक आम इंसान थे, लेकिन फिर एक दिन हिक्की आनी शुरू हुई और रुकी ही नहीं। 1922 से लेकर 1943 तक चली उनकी हिक्की की मैराथन, यानी पूरे 21 साल नॉन स्टॉप। डॉक्टर्स भी हैरान थे, क्या क्या इलाज किए, अजीब अजीब घरेलू नुस्खे भी आजमाए, कुछ काम नहीं आए। लेकिन चार्ल्स ने हार नहीं मानी, शादी के बच्चे हुए और अपने फार्म पर काम भी करते रहे हिक्कियों के साथ। तो अगली बार जब आपको हिक्की आए तो चार्ल्स ऑसबोर्न को याद कर लीजिएगा, इससे बुरा भी हो सकता है, बहुत बुरा। और हाँ, कभी आइस ब्रेकर स्टोरी चाहिए हो तो ये वाली बिल्कुल तैयार है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और भी मजेदार इतिहास के लिए।